एक प्रश्न और बहुत अच्छा है जो कॉमन है, यहाँ तक कि अबव 90% के अबव लोगों को ये समस्याएं हैं और इसका कोई समाधान नहीं दिखता एक्सेप्ट एसिडिटी की टैबलेट चबा लो, डाइजिन पी लो या और कोई स्ट्रेस फ्री होने की दवा खा लो या लोकेशन चेंज कर दो। कोई भी आदमी लोकेशन कितना चेंज करेगा, कितने दिनों तक सिटी के बाहर चला जाएगा अपने होम लोकेशन से, और जब वो वापस आता है तो फिर वही। अल्टीमेटली ये जो पेट का फूलना जिसको हम ब्लोटिंग कहते हैं, ये एक बहुत बड़ी समस्या है। ब्लोटिंग का अर्थ यहाँ पर हमें समझना पड़ेगा। ब्लोटिंग का अर्थ है पूरा एब्डोमेन एक्चुअली ब्लोट नहीं करता। लोगों को ये लगता है कि पूरा एब्डोमिनल मसल्स या एब्डोमिनल एरिया टाइट हो गया। ज़्यादातर मैक्सिमम जो ब्लोटिंग होती है वो नाभि के ऊपर और छाती के नीचे ये हिस्सा ब्लोट करता है। इसका मतलब है डायाफ्राम बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में आ गया है। इसका मतलब है कि आपके स्टमक एरिया में, पूरा एब्डोमेन का एरिया नहीं, स्टमक एरिया में बहुत ज़्यादा भर गया है, वायु टाइट हो गया है। एक्चुअली वहाँ पर ये जो ब्लोटिंग है या जो पेट का फूलना है, इसको हम कहते हैं पेट फूला नहीं। एक्चुअली यहाँ पर वायु के कारण पेट में टाइटनेस आ जाती है। अगर टेक्निकली देखो, बहुत ज़्यादा सूक्ष्म रूप से इसके कारण को देखो तो पेट में नहीं फुलाव है ज़्यादा, दिमाग में फुलाव है। दिमाग में फुलाव का अर्थ यहाँ पर है कि आप ऐसी चीज़ खा रहे हो, ऐसी चीज़ इनटेक करा रहे हो जिससे ब्रेन की नर्व्स में बहुत खिंचाव है। ब्रेन की नर्व्स रिलैक्स नहीं है, ब्रेन की नर्व्स ओवर वर्किंग मोड पर हैं, ब्रेन की नर्व्स हाइपर हैं। खास करके जो जितने भी आइज़ डोमिनेंट लोग होते हैं, विजुअल डोमिनेंट लोग होते हैं, वो विजुअल चीज़ ग्रहण करते हैं और उसी पे खिचड़ी पकाते हैं ब्रेन के अंदर। और चूँकि आप ओवर थिंकिंग स्टेट में होते हैं, ओवर थिंकिंग के स्टेट में ब्रेन की नर्व्स में एक्सेस स्ट्रेस आता है। एक्सेस स्ट्रेस जब भी आएगा, स्टमक में कोई भी चीज़ हो या नहीं हो, मान लो स्टमक में कुछ नहीं है, कोई खाना नहीं है, तब भी चूँकि यहाँ पर ओवर थिंकिंग हो रही है तो स्टमक में वही सेम हरकतें होने लगेंगी जो डाइजेशन के समय होती हैं, तो वायु का निर्माण होने लगता है। ऐसे लोगों को ध्यान दो, एसिडिटी जो खट्टी डकार आती है ऐसे लोगों को नहीं आती, ऐसे लोगों को नॉर्मल वायु निकलती है। इसमें से बहुत सारे लोगों को 10 to 20% लोगों को यहाँ तक कि डकार भी नहीं निकलती, क्योंकि वो डकार निकालना नहीं जानते, और ऐसे लोग इमीडिएटली डिप्रेशन में चले जाते हैं। इमीडिएटली उनको लगता है कि हार्ट अटैक हो रहा है, उनको लगता है कि दिल की धड़कन बढ़ रही है, रुक जाएगा, उनको एक सुसाइडल फीलिंग होने लगती है। इसमें जो दूसरा पार्ट है डकार लेने वालों की, डकार निकालने वालों की, जो ब्लोटिंग वाला पेट फूलता है, क्योंकि स्टमक में ज़्यादा, पेट में आमाशय जिसको हिंदी में बोलते हैं, जहाँ पे खाना जाता है, वहाँ पे ज़्यादा वायु बनने से डकार ज़्यादा निकलती है। क्यों? क्योंकि वो स्टमक का एरिया स्ट्रेस में है, तो जब तक वो रिलीज़ नहीं करेगा ब्रेन रिलैक्स नहीं होता। इसको पेट का फूलना एक्चुअली में कहते हैं। ओवर थिंकिंग मैक्सिमम इसका रीज़न ओवर थिंकिंग है। भोजन केवल 10% है। मैं अभी भी आपको बता दूं, मेरे 15,000 स्टूडेंट हैं, जिसमें से लगभग 40, मैं एग्जैक्ट नहीं बताऊं, मैं बस वैसे ही कैलकुलेट कर सकता हूं परसेंटेज में, 40% से अबव लोग इस बीमारी से पीड़ित हैं। ये बीमारी नहीं कह सकते, इसको इम्बैलेंस कह सकते हैं, नासमझी कह सकते हैं। और जब हम इस समस्या से पीड़ित होते हैं तो इसका अगर मैं रीज़न ढूंढूं, इसके रीज़न जो प्रमुख रीज़न है ओवर थिंकिंग है, और ख़ास करके एंग्सियस ओवर थिंकिंग जिसमें फियर होता है। ऐसी ओवर थिंकिंग जिसमें नसों पर, मस्तिष्क की नसों पर ज़्यादा तनाव और खिंचाव दिया गया। ऐसी थिंकिंग करो
जिसमें मसल्स, ब्रेन की मसल्स रिलैक्स हों, उसको ब्लोटिंग कभी भी नहीं हो सकती। उसको ज़्यादा वायु कभी नहीं हो सकती, जिसको मैं अपवर्ड विंड कहता हूँ, ऊपर आने वाली वायु। अब जरा समाधान पे आ जाओ। समाधान में मैं हमेशा पहले समाधान साइकोलॉजिकल और स्पिरिचुअल तरीके से निकालने की कोशिश करता हूँ, और फिर फिजिकल। खाने को, यहाँ तक कि ऐसे लोगों को खाना स्टॉप नहीं कराना चाहिए, खाने में क्वालिटी में चेंजेस नहीं कराना चाहिए। इनको बोलो कि कुछ भी खाओ, नॉर्मल खाओ, जो तरीके से खा रहे हो, एबनॉर्मल खाना नहीं, नॉर्मल खाना खाओ। स्पिरिचुअल तरीका क्या है? पहला, आप जो भी सोचो, चाहे वो नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो, उसमें थोड़ा सा गैप कर लो। इवन कि अगर आप कोई मंत्र भी जाप कर रहे हो तो उसमें भी गैप करो। एक मंत्र बोलो, 4-6 सेकंड तक गैप दो, नो मंत्र स्टेट में रहो और फिर मंत्र बोलो। ऐसे ही जब आप कोई थिंकिंग प्रोसेस जनरेट करो तो उसमें गैप देना सीखो, और जब गैप देना सीखोगे तो आपका ब्रेन उसी गैप में रिलैक्स हो जाएगा। अगर उसी गैप में रिलैक्स नहीं हो रहा है तो रिलैक्सेशन फील करो। इसीलिए गैप दिया ही जा रहा है कि रिलैक्स हो। जैसे फावड़ा चलाने वाला आदमी, मैंने तो गांव में देखा है, जब वो फावड़ा चलाता है तो जब ऊपर से नीचे मारता है तो एनर्जी खर्च कर रहा होता है, तो नीचे से ऊपर में वो रिलैक्स कर रहा होता है। यहाँ तक कि जब ऊपर से नीचे भी मारता है, जो एक्सपर्ट होते हैं उसमें भी बहुत ज़्यादा एनर्जी खर्च नहीं करते, उसमें भी वो रिलैक्सेशन लेते हैं। इसीलिए जब भी मैं ब्रीदिंग की एक्सरसाइज बताता हूँ या कोई भी एक्सरसाइज बताता हूँ, उसमें एक डिटैचमेंट की एक्सरसाइज होती है। स्पिरिचुअली, मेंटली कैसे अपने बॉडी के ऑर्गन से डिटैचमेंट सीखो। अगर आप डिटैचमेंट नहीं सीख रहे हो तो यहाँ तक कि आप एक्सरसाइज भी करोगे तो एक्सरसाइज भी सूट नहीं करेगी, ये ब्लोटिंग में। मैक्सिमम लोग जो बहुत एक्सरसाइज करते हैं, टेंस्ड एक्सरसाइज, चाहे वो दौड़ना, चाहे वो जिम में, चाहे वो कोई भी फिजिकल एक्सरसाइज, अगर वो बहुत टेंस्ड में सिचुएशन में कर रहे हैं, सेंसुअली टेंशन में कर रहे हैं, उनको ज़रूर ब्लोटिंग होएगी। अनुभव कर लो। इसीलिए मैं कहता हूँ कि आपकी सेंसेस रिलैक्स होनी चाहिए। पहला तो ओवर थिंकिंग, थिंकिंग में गैप, ओवर थिंकिंग बंद। एक थिंकिंग प्रोसेस लाओगे, गैप करोगे, फिर दूसरा थिंकिंग प्रोसेस, गैप। इसको थॉट मैनेजमेंट कहते हैं। ये आपके थॉट में कंट्रोल करना सिखाएगा। जब आप ज़्यादा बहुत स्पीड में थॉट बढ़ता है तो आपका मैनेजमेंट ख़त्म हो जाता है। जब आप उसको स्लो कर दोगे तो आपका मैनेजमेंट ऑब्वियसली बढ़ जाएगा। जैसे एक एग्जांपल दें, जैसे ये हाथ है, जब आप इसको बहुत स्लो मूवमेंट दोगे तो आप इसको मैनेज कर रहे हो, हर एक स्टेप पे मैनेज कर रहे हो। अगर आप इसको ऐसे ऐसे करोगे तो आप मैनेजमेंट गया आपका ब्रेन मैकेनिकल हो जाएगा। बाद में ऐसे ही ऐसे करेगा, वो फील नहीं कर पाएगा, वो एक्सपीरियंस नहीं कर पाएगा। तो सेम चीज़ जब आप थॉट में गैप करोगे तो वो एक्सपीरियंस करना सीखेगा, थॉटलेसनेस का, फिर देन थॉट का, अगेन थॉटलेसनेस का। तो ब्रेन की नर्व्स रिलैक्स होंगी। ब्रेन की नर्व्स रिलैक्स होंगी, इमीडिएटली आपको जो आपका स्टमक एरिया है, जो आपका डायफ्राम एरिया है, वो खींचने नहीं पाएगा, वो लूज रहेगा, ढीला रहेगा। इवन कि जब आप बहुत नेगेटिव सिचुएशन में भी रहेंगे तब भी आपकी सेंसेस अगर रिलैक्स रहें तो आपका डायफ्राम नहीं खींचेगा, फियर नहीं जनरेट होगा। ध्यान दें, जितने भी डायफ्राम खींचने वाले या ब्लोटिंग वाले लोग होते हैं, इनमें बहुत फियर होता है, मृत्यु का फियर, डेथ का फियर। तो इसलिए उससे आप बच जाएंगे। दूसरा, आप अपनी अपर बैक को फिजिकल वे में अब आए, थॉट वे में आ गए, आप अपनी सेंसेस को रिलैक्स करोगे, थॉट को रिलैक्स करोगे। फिर जब आप अपर बैक की एक्सरसाइज करोगे, खास करके डायाफ्राम के पीछे की एक्सरसाइज, जो मैं आपको एक आसन दे दूंगा अभी, डायाफ्राम के पीछे, जो बिल्कुल पीछे, इमीडिएट पीछे अगर आपने स्ट्रेस दिया ड्यूरिंग पोजीशन, जो हाफ भुजंगासन जिसको मैं कहता हूँ, और वो भुजंगासन, हाफ भुजंगासन जो मैं आपको बताऊंगा अभी, सिर्फ इसी वाली जगह पे स्ट्रेस आना चाहिए जो मैं बता रहा हूँ, जो डायफ्राम के ये पीछे की एक्सरसाइज। डायफ्राम के पीछे अगर ये स्ट्रेस आ गया और फेस को रिलैक्स करने में कामयाब हो गए, ये स्ट्रेस दीजिए आप डायफ्राम के पीछे,
अपर बैक के थोड़ा नीचे, और फेस कंप्लीटली रिलैक्स रहे, लूज करने में कामयाब हो गए, फेस को और आइज़ को, माइंड को, 100% ब्लोटिंग खत्म हो जाएगी। इवन कि कुछ दिनों तक एक्सट्रीम डकार निकलेगा, लेकिन ध्यान दो, अगर आप बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम ब्लोटिंग है तो आसपास किसी भी गुरु से समझ लें, दवा खाने के पहले ये सारे मेथड अपना लें। अगर नहीं होता तो आप दवा खा लें, कोई प्रॉब्लम नहीं, पर अगल बगल किसी से सलाह अवश्य लें। ऐसे देख करके बहुत कम लोग बहुत डीप स्टडी करके अप्लाई कर लेते हैं। तो आप जब समझ करके कर लोगे तो वो तो बहुत अच्छा है। अगर उल्टा पुल्टा हो गया, उससे अच्छा कि आप किसी गुरु से, आसपास बहुत मिल जाते हैं, अब तो बहुत ज़्यादा अच्छे समझदार लोग हो गए हैं, तो उनसे सलाह लेकर के करोगे तो और अच्छी तरह से कर लोगे और अंडरस्टैंड करने की कोशिश। तो जब ये डायाफ्राम के पीछे का बैक, अगर ये आपने इस नर्व्स को ट्यून कर दिया, रिलैक्स कर दिया, यहाँ पर स्ट्रेस ख़त्म होगा, 100% मैं कह रहा हूँ ब्लोटिंग ख़त्म हो जाएगी। यहाँ तक कि इस स्प्लीन और आपका जो लिवर का पोर्शन, ये सारा पोर्शन ये डायाफ्राम का ही एरिया है, ये सब के सब कवर हो जाएंगे। डाइजेशन बहुत अच्छा होगा, डकार बंद हो जाएगी, ब्रेन को रिलैक्सेशन मिलने लगेगा, ब्रेन और थॉटलेसनेस की फीलिंग करेगा और अच्छी तरह से आई मसल्स को रिलैक्स करेगा। ड्यूरिंग एक्सरसाइज आप आई मसल्स को रिलैक्स करो, नॉर्मल रूटीन में आप अपने आई मसल्स को रिलैक्स करो। ये सब चीज़ें थोड़ा समझदारी से करिए। ये रोग नहीं है, आपकी बॉडी आपको ये सिग्नल दे रही है कि हमको सुधारो, ये सिग्नल दे रही है कि आप बहुत गलत तरीके से अपनी लाइफ जी रहे हो। अपनी सेंसेस को रिलैक्स करो, अपने ब्रेन को रिलैक्स करो, ये ब्लोटिंग बता रही है। एक्चुअली ये पेट की ब्लोटिंग नहीं है, ये ब्रेन की, ये दिमाग की ब्लोटिंग। दिमाग में ब्लोटिंग आपने बढ़ाया हुआ है, दिमाग में ओवर किया हुआ है थॉट को, इमोशंस को अननेसेसरी, इसीलिए ये डायाफ्राम खींचा पड़ा है। इसको ठीक करो, प्राणायाम करो, अपर बैक को ठीक करो। प्राणायाम में आपको मैं एक और बता दूं, खास करके चेस्ट टू एब्डोमेन ब्रीदिंग, शिफ्टिंग सीखो, किसी से भी सीख सकते हो इसको। हमारे चैनल पे हमारे जो वीडियोस हैं उस पर देख लो। इसको जब सीखेंगे तो आप देखिए 10 से 15 दिनों में आपको रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन एक बात और बता दें, धैर्य रखो, इमीडिएट रिजल्ट निकलता नहीं है, परमानेंट सॉल्व नहीं होता। 15 दिनों में बहुत रिलीफ मिल जाएगा, लेकिन फिर से वापस पैटर्न आने की उम्मीद है। फिर आप अपने टीचर से मिलें, उसको चेंज कराएं पैटर्न को, देखिए कुछ दिनों में परमानेंट रिलीफ मिल जाएगा और प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।